Understand what do you need to learn anything. There are three things we need to learn anything. One is called attitude. Second is called knowledge. And third is called skills. It is called ASK, attitude, knowledge and skills. ASK, simple to remember, ask. When it comes to English language, according to me, it is not a knowledge challenge for majority of the students. It is either an attitude challenge or a skill challenge. To look at a language as a language only, do not make it more than that. Since I am not born in an English speaking country, I would not know English. There is nothing to be ashamed about it. It is natural. पर ये भ्रम मैं दूर करना चाहता हूं, अंग्रेजी हमारी सेकंड लैंग्वेज है, इट इज नॉट अवर मदर टंग. देयरफॉर ये चीज जाहिर है कि जब आप इंग्लिश बोल रहे हैं आपकी मदर टंग का इन्फ्लुएंस उसमें आने वाला है. ये कोई डिजीज नहीं है. हाँ, इंग्लिश ट्रेनर्स ने और कॉर्पोरेट ट्रेनर्स ने MTI देकर, मदर टंग इन्फ्लुएंस देकर, इसको एक इतना बड़ा इशू बना दिया है कि मान लीजिए लोगों में इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स आ गया है, हीन भावना आ गई है कि अगर मैं अंग्रेजी अच्छे से, और अच्छे से का मतलब अमेरिकन ढंग से ब्रिटिश ढंग से नहीं बोल पा रहा हूं तो आई एम नॉट गुड इनफ. एंड दिस इज जस्ट अ लैंग्वेज विच यू कैन इंप्रूव जस्ट लाइक एनीथिंग एल्स इन योर लाइफ. अगर आप इस पे काम करें तो वो भी इंप्रूव हो जाएगा. तो मैं आप लोगों से पूछता हूं कि हिंदी हमने कैसे सीखी. अगर हमको ये समझ आएगा तो हम इंग्लिश को भी सीख सकते हैं और बड़ी जल्दी सीख सकते हैं. कैसे सीखी हमने हिंदी? मतलब हम लोगों को ऑब्जर्व करते रहते थे और कॉपी करते थे, इमिटेट. जो भी हरकतें बड़ों को करते हुए देखा उसको कॉपी किया. कि जब आप हिंदी में बोल रहे होते हो तो हिंदी में ही सोच रहे होते हो, उसको ध्यान से सुनना, और हिंदी में ही बोल रहे होते हो. लेकिन जब इंग्लिश में बोलते हो तो पहले हिंदी में सोचते हो, फिर इंग्लिश में कन्वर्ट करते हो, फिर बोलते हो. यस और नो? ये प्रॉब्लम की जड़ है. Start reading a lot of material in English, which will help you. Newspapers, magazines, novels, self-help books, whatever you can find. Writing blog शुरू कीजिए. Social media पे post अगर आप photo डाल रहे हैं तो don't just put a photo there. उसकी कुछ description भी लिखें so that आपकी mental faculties exercise हों और आप शब्दों का English में सही से प्रयोग है उसके ऊपर आपकी grasp better बने. I want you to watch more stuff, especially by native English speakers. Jin logon ki first language English hai, chahe wo Australia broadcasting se aa raha hai, Canada se aa raha hai, New Zealand se, Britain se, America se, news anchors hain, documentaries hain, Netflix par series hain. I want you to watch them. Even chote bacche bhi aajkal jo Peppa Pig namak ka jo ek cartoon series hai, usko dekh dekh kar British English itni achhi pick kar rahe hain. So watching se, psychologists say vicarious learning kehte hain. So vicarious learning is your ability to learn just by observing others. So apni ek khud ka ek curriculum banaye, maine ye ye cheeze dekhni hai, and that's going to help you a lot. Download audiobooks. There are so many apps available. आप अगर commute कर रहे हैं daily, तो अपने smartphone में, अपने headphones पर ऐसा material लेकर जाएं जो native English speakers के द्वारा English में बोला गया है और उसको सुनते जाएं. Do not waste your time while you are traveling. Have some material available with you and listen to as much stuff as you can by these speakers, जो subconsciously आपकी vocabulary improve करेगा, आपकी diction improve करेगा, आपकी context, कौन से शब्द किस context में use करने हैं. मुझे एक बेहतरीन एग्जांपल याद आता है. IIM लखनऊ में मैंने एक प्रोग्राम अटेंड किया था और उसमें कम्युनिकेशन स्किल्स के ऊपर एक सीरीज थी. और उस सीरीज में हमारे प्रोफेसर साहब जो अब IIM इंदौर के हेड हैं, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, उन्होंने एक बड़ा अच्छा एग्जांपल शेयर किया था. ये एक ही सेंटेंस है, द डोर इज ओपन. द सिंगल सेंटेंस द डोर इज ओपन. और इसको अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में यूज करें तो इसका मीनिंग चेंज हो जाता है. मान लीजिए प्रोफेसर का लेक्चर खत्म होने के बाद स्टूडेंट उसे जाकर अप्रोच कर रहा है, सर मैं IAS ऑफिसर बनना चाहता हूं. उनके प्रोफेसर साहब ने जवाब दिया, बेटा श्योर, ऑफ कोर्स यू कैन डू इट, द डोर इज ओपन.
तो यहां द डोर इज ओपन का मीनिंग हुआ दरवाजे खुले हैं, अपॉर्चुनिटीज खुली हैं। मान लीजिए जनवरी का महीना है, जैसे अभी फरवरी चल रही है एंड इट्स फ्रीजिंग कोल्ड, और एक स्टूडेंट उसी लेक्चर हॉल में उसी प्रोफेसर के साथ बैठा हुआ है और उसको ठंड बहुत लग रही है, एंड वो सर को जाके कहता है सर आज क्लास में बहुत ज्यादा सर्दी है कुछ कीजिए, एंड द प्रोफेसर यूजेस द एग्जैक्टली सेम वर्ड्स व्हिच आर सन द डोर इज ओपन, यानी दरवाजा खुला है वहां से ठंडी हवा आ रही है उसको बंद कर दीजिए। सेम सेट ऑफ वर्ड्स, सेम लोकेशन, बट मीनिंग कितना बदल गया। थर्ड, लेट्स से द सेम क्लासरूम, द सेम प्रोफेसर, द सेम स्टूडेंट जाके फीडबैक देता है सर को सेशन के बाद, सर मुझे आपका लेक्चर बहुत बोरिंग लग रहा है, मैं ठीक नहीं फील कर रहा। द प्रोफेसर कैन यूज द सेम सेट ऑफ वर्ड्स वंस अगेन विच इज द डोर इज ओपन, विच मीन्स बेटा आप अगर लेक्चर नहीं अटेंड करना चाहते तो आप बाहर जा सकते हो। तो आप देखिए एक ही शब्दावली, एक ही सेंटेंस कॉन्टेक्स्ट में अलग अलग चेंज करने के कारण उसका मीनिंग कितना चेंज हो गया, और ये चीज आपकी इंप्रूव होने वाली है बाय लिसनिंग। As much as possible, wherever you get the opportunity, speak in English, right? As much as you can, right? So what is going to happen? बड़ी दिलचस्प और थोड़ी फनी चीज है। अभी एक रिसर्च पब्लिश हुई कि दारू पीने के बाद, अल्कोहल पीने के बाद लोग फॉरेन लैंग्वेज बोलने में और कंफर्टेबल हो जाते हैं। रुकिए, बिफोर यू मेक एनी कंक्लूजन्स, आई एम नॉट सजेस्टिंग यू ड्रिंक अल्कोहल टू इम्प्रूव योर इंग्लिश लैंग्वेज स्किल्स, बट वॉट हैपन्स इज अल्कोहल numbs down your barriers, it brings your barriers down. आपकी सेल्फ कॉन्शियसनेस कम होती है, तो यही कारण है शायद कि नॉर्थ इंडिया में काफी जगह पर शाम को कुछ पैग के बाद लोग इंग्लिश फ्रीक्वेंटली बोलना शुरू कर देते हैं। बट बिसाइड्स द पॉइंट, जोक्स अपार्ट, एंड दिस इज अ जोक नॉट अ सीरियस सजेशन, जोक्स अपार्ट, जैसे आपकी सेल्फ कॉन्शियसनेस कम होगी, आपकी ability to express yourself improve होगी, और आपकी self consciousness कम होने वाली है practice से through. So जहां opportunity मिले, जहां अवसर मिले, आप ज्यादा से ज्यादा English में बात करें. This is going to improve your English language skills. Next 100 days I will speak only in English. First commitment was that to improve my English language fluency. Next 100 days, no matter if I am laughed about it, I would not mind. जो हम अपने अंदर सुबह से रात तक बोलते हैं, एक्चुअल में वो बात करना है। अगर अपने अंदर ही अंदर आप इंग्लिश में बोलते रहो, ये आपके हाथ में पूरा कंट्रोल है, या और कुछ नहीं तो शुरू में इंग्लिश और हिंदी को मिक्स कर दो अपने माइंड के अंदर, तो धीरे धीरे आप देखोगे, नहीं भी चाहोगे तो मुंह से वो ही निकल रहा होगा जैसे थॉट चल रहे होंगे। इट इज कॉल्ड हैबिट। कितना सिंपल है, मतलब समझ गए ना कि अकेले में आप कहीं पर बैठे हो तो बैठ करके सोच रहे हो कि मुझे ये करना है, थिंक इन इंग्लिश। कुछ ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स बनाने की जरूरत नहीं है अपने माइंड में जो आप सोच रहे हो, बड़े आराम से सिंपल वर्ड्स, क्योंकि उसमें क्या होगा, फ्लुएंटली आपकी आदत पड़ जाएगी इस तरह से सोचने। स्टॉप लर्निंग वर्ड्स, स्टार्ट लर्निंग सेंटेंसेस। So what we have to do is stop making this mechanic approach. What is mechanic approach? A car or any vehicle, a mechanic knows more about the vehicle than a driver, isn't it? A mechanic can break open the car into small pieces and again put it back, but a driver cannot. But who can drive it well? A driver can drive it better than the mechanic. Even though he does not know about the vehicle, he can drive it well. Unfortunately, we are all in the race of becoming mechanic of English language. We are too much into grammar, we are too much into understanding, we are too much into understanding the nuts and bolts of the language. Now, I am not suggesting that grammar is not important. Grammar is definitely very important. But to become fluent in a language, the approach should not be grammar-centric, the approach should be expression-centric.